Chunki got the sauce rich. हाय गाइस, मेरा नाम है संदीप और आप देख रहे हो क्रोमाटेक यूट्यूब चैनल। और ये है एवोल्यूशन X 5.3 लेटेस्ट एंड्रॉयड 11 बेस्ड अपडेट Redmi Note 5 Pro के ऊपर, जिसको मैं कल से यूज़ कर रहा हूँ और मुझे जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छी लगी और इसका बैटरी बैकअप वगैरह भी काफ़ी अच्छा है। तो मैं चेंज लॉग वगैरह आपको बताऊंगा, क्या कुछ फिक्सेस मिलते हैं इसके प्रीवियस अपडेट से और क्या कुछ आपको यहाँ पे कमी देखने को मिल जाती है। तो सभी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। बट उससे पहले अगर आप चैनल पे न्यू आए हो तो यार सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना और साथ में जो बेल वाला आइकन है उसको भी प्रेस कर लेना, ताकि मैं जैसे ही वीडियोस अपलोड करता हूं तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। प्लस अगर आपको वीडियोस पसंद आती है तो लाइक ज़रूर से यहां पे कर देना। तो सबसे पहले बात करेंगे इसके अबाउट फ़ोन सेक्शन की। अबाउट फ़ोन के अंदर चलते ही आपको यहाँ पे मिल जाता है एंड्रॉयड 11 आउट ऑफ द बॉक्स। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो आपको एवोल्यूशन X का अपडेट है ये एंड्रॉयड 11 बेस्ड मिलेगा और सिक्योरिटी पैच लेवल आपको बिल्कुल मिलता है लेटेस्ट जनवरी 2021 का। 5 जनवरी 2021 का आपको लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच लेवल और जो एवोल्यूशन X वर्जन है वो 5.3 लाइटनिंग ऑफिशियल अपडेट है। और गूगल प्ले सिस्टम अपडेट आपको अक्टूबर 2020 का मिलता है। और यहाँ पे जो कर्नल यूज़ किया गया है वो है, आप यहाँ पे देख सकते हो एक्सटेंडेड का Evo प्लस, जो कि बेसिकली यहाँ पे एज ऑलवेज प्रेजेंट रहता है Redmi Note 5 Pro के ऊपर। अब सिस्टम के अंदर चलते हैं तो यहाँ पे आपको अपडेटर मिल जाता है जहाँ से आप OT अपडेट्स कर सकते हो। कोई भी आपको दिक्कत OT अपडेट्स के अंदर नहीं आने वाली। अपडेटर आपका फुली यहाँ पे वर्किंग है। जेस्चर्स की बात करेंगे, यहाँ पे आपको स्वाइप टू स्क्रीनशॉट मिलेगा। मैं आपको एक बार से चेक करवा देता हूँ तो ये आपका काफ़ी अच्छे से वर्किंग है। स्क्रीनशॉट टाइप आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। जेस्चर्स की बात करेंगे तो 2 बटन 3 बटन मिलेगा और नेविगेशन जो जेस्चर्स होते हैं इनको आप कंट्रोल कर सकते हो। एडवांस जेस्चर्स भी मिल जाते हैं, तो काफ़ी सारी चीज़ें आप यहाँ पे ट्वीक कर सकते हो। इस जेस्चर बार लेंथ को भी इंक्रीज़ कर सकते हो। तो ये काफ़ी चीज़ें आपको मिल जाती हैं मिनिमल सी। तो और यहाँ पे आप देख सकते हो आपको स्विच स्क्रीन ऑफ का ऑप्शन मिलता है और स्टेटस बार के रिलेटेड भी आपको ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ से डबल टैप करते ही आप वेकअप कर सकते हो। तो ये आपकी सभी चीज़ें ऑलमोस्ट वर्किंग है। डबल टैप टू वेक आई थिंक मैंने यहाँ पे इनेबल नहीं किया, बट डबल टैप टू स्लीप ऑन स्टेटस बार आपका यहाँ पे फुली वर्किंग है। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे इसके अंदर मिल जाती हैं सिस्टम के अंदर। उसके बाद Xiaomi पार्ट्स मिलता है, हेडफोन गेन, माइक्रोफोन गेन, साउंड इन्हेंसर और FPS मीटर मिलेगा। उसके बाद बैकलाइट, डिमर, डिस्प्ले कैलिब्रेशन, एम्बियंट डिस्प्ले गेस्चर्स मिल जाते हैं, तो आप इनको भी कंट्रोल कर सकते हो। उसके बाद आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी इस रोम के अंदर मिल जाता है। 18 वाट फास्ट चार्जर से मैंने इसको चार्ज किया है, कोई भी चार्जिंग स्पीड के अंदर इशू नहीं आने वाला। प्लस जो बैटरी बैकअप है वो भी काफ़ी अच्छा है इस रोम का। गूगल प्ले सिस्टम अपडेट के ऊपर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपका आई थिंक यहाँ पे जो है डाउनलोड एंड इंस्टॉल का एक ऑप्शन आता है, तो आप इसको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हो। आई थिंक मैंने इसका डिवाइस मॉडल चेंज कर रखा है तो उसी वजह से ये अपडेट नहीं हो पा रहा, बट काफ़ी अच्छे से आपका यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। उसके बाद पिक्सल इम्प्रिंट मिलता है, आई थिंक जो आप यहाँ पे देख सकते हो फिंगरप्रिंट स्कैनर की स्पीड, सो इसको पिक्सल इम्प्रिंट यहाँ पे बोलते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो फिंगरप्रिंट स्कैनर काफ़ी अच्छे से वर्किंग है। फेस अनलॉक आपको अभी नहीं मिलता। और कुछ और चीज़ों की बात करें, बैटरी बैकअप मैंने आपको यहाँ पे बता दिया, बट फिर भी मैं आपको यहाँ पे स्टैट्स चेक करवा देता हूँ। तो बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा है, कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। और अगर आप यहाँ पे इसको सोच रहे हो कि गेमिंग के लिए यहाँ पे इंस्टॉल करूँ या फिर ना करूँ, तो मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा। गेमिंग के लिए अभी ये ऑप्टिमाइज नहीं है, तो इसके लिए आप थोड़े और अपडेट्स का वेट कर सकते हो या फिर इसके एंड्रॉयड 10 अपडेट्स के ऊपर जा सकते हो। बट ये वाला अपडेट स्पेशली गेमिंग के लिए नहीं है। बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा है, परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छी है डेली लाइफ के अंदर। और आप यहाँ पे बैटरी इन्फो वगैरह चेक कर सकते हो। कुछ और चीज़ें भी आप यहाँ पे जो है चेक कर सकते हो। ऐप्स एंड नोटिफिकेशन के अंदर कॉन्वर्सेशन का ऑप्शन मिलता है, नोटिफिकेशन असिस्टेंट या काफ़ी सारी चीज़ें आपको और भी मिल जाती हैं। अब चलते हैं दी इवॉल्वर के ऊपर। तो यहाँ पे थीम्स का ऑप्शन मिलता है, डार्क थीम आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हो। डार्क थीम्स के लिए आपको कलर बकेट ऑप्शन मिल जाते हैं। उसके बाद एक्सेंट कलर या फिर हेडलाइन बॉडी फॉन्ट चेंज कर सकते हो। काफ़ी सारे यहाँ पे हेडलाइन बॉडी फॉन्ट आपको मिल जाते हैं। आइकन शेप चेंज कर सकते हो। उसके बाद स्टेटस बार आइकन स्टाइल को चेंज कर सकते हो। देन आप वॉल्यूम पैनल स्टाइल को चेंज कर सकते हो। लाइक मैंने अभी कॉम्पैक्ट लगा रखा है, आपको 5 टाइप्स का मिल जाता है, तो आप इसको चेंज कर सकते हो। कस्टम हेडर लगा सकते हो, लाइक मैंने यहाँ पे सेट कर रखा है। तो काफ़ी चीज़ें आप यहाँ पे कस्टमाइज़ कर सकते हो। स्टेटस बार ओपेसिटी वगैरह या फिर ग्रेडियंट को भी इंक्रीज़ वगैरह कर सकते हो। तो चीज़ें तो काफ़ी मिल जाती हैं एंड्रॉयड 11 के ऊपर कस्टमाइज़ करने के लिए, और ऑलमोस्ट सभी फीचर्स आपको धीरे धीरे यहाँ पे पुश कर दिए जाएंगे अपडेट्स के थ्रू।
क्लॉक एंड स्टाइल आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। क्लॉक एंड डेट आई थिंक जो है आप यहाँ पे काफ़ी अच्छे से कस्टमाइज़ कर पाओगे। और सेंटर क्लॉक का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है, मैंने यहाँ पे सेंटर में इसको सेट कर रखा है, तो आप यहाँ पे इसको भी ट्वीक कर सकते हो। ट्रैफिक मॉनिटर मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छे से यहाँ पे वर्क करता हुआ आपको मिलेगा। उसके बाद आइकन मैनेजर और 4G आइकन वगैरह, वो वाईफाई आइकन वगैरह मिल जाता है। वाईफाई कॉलिंग आपका डेड है, कैरियर वीडियो कॉलिंग भी आपका डेड है और वाईफाई डिस्प्ले भी आपका ब्रोकन है। उसके बाद नोटिफिकेशन के अंदर चलेंगे तो यहाँ पे भी आपको ऑलमोस्ट सेम चीज़ें मिल जाती हैं। क्विक सेटिंग के अंदर जाते ही बैटरी परसेंटेज को आप इनेबल कर सकते हो और भी काफ़ी सारी चीज़ें आप कर सकते हो। स्मार्ट जो है क्विक पुल डाउन को इनेबल कर सकते हो। पावर मेन्यू के अंदर एडवांस रीस्टार्ट, AOSP जो है जेस्चर्स की बात करें या फिर AOSP सेटिंग की बात करें तो यहाँ पे आप इसको भी कंट्रोल कर सकते हो। तो चीज़ें काफ़ी सारी मिलती हैं कस्टमाइज़ करने के लिए। जस्टिस के अंदर जाओगे तो ब्राइटनेस कंट्रोल यहाँ से कर सकते हो और स्टेटस बार के थ्रू आप इसको जो है मैनेज कर सकते हो। काफ़ी सारी चीज़ें आपको मिलेंगी अपने डिवाइस को कस्टमाइज़ करने के लिए। कोई भी दिक्कत आपको इस चीज़ के अंदर नहीं आने वाली। डबल टैप टू वेक ऑन डोज वगैरह का ऑप्शन मिलता है और स्विच स्क्रीन ऑफ का ऑप्शन मैंने आपको पहले ही दिखा दिया। उसके बाद लॉक स्क्रीन के अंदर भी आप काफ़ी सारी चीज़ों को कस्टमाइज़ कर सकते हो। आप स्टेटस बार को हाइड कर सकते हो, चार्जिंग एनिमेशन आपको मिल जाते हैं तो आप इसको भी कोई भी तरह से सेट कर सकते हो। काफ़ी सारे मिलते हैं तो आप इनको लगा सकते हो। उसके बाद और चीज़ों की बात करें, हार्डवेयर बटन्स के अंदर क्लिक टू पार्शियल स्क्रीनशॉट का ऑप्शन है। उसके बाद एनिमेशंस आप सेट कर सकते हो। देन मिसलेनियस के अंदर गेमिंग मोड आपको फ़िलहाल मिल जाता है तो आप यहाँ पे देख सकते हो। गेमिंग मोड आपको काफ़ी अच्छे से वर्किंग मिलेगा, कोई भी आपको दिक्कत यहाँ पे नहीं आने वाली। चार्जिंग एनिमेशन काफ़ी अच्छे से वर्किंग है, सो पिक्सल का चार्जिंग एनिमेशन मिलेगा। तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे कस्टमाइज़ करने के लिए इस एवोल्यूशन एक्स के 5.3 अपडेट के अंदर मिल जाती हैं। तो चलिए गाइज अब इसके स्मूथनेस की बात करेंगे। जो लॉन्चर यहाँ पे यूज़ किया गया वो है पिक्सल लॉन्चर एंड्रॉयड 11 से अपडेटेड। यहाँ पे आप देख सकते हो होम सेटिंग के अंदर आपको ये सब जो है फीचर्स मिल जाते हैं। आप यहाँ से कस्टमाइज़ कर सकते हो कुछ चीज़ों को। और जो लॉन्चर है वो मैं बोलना चाहूँगा आपका स्मूथ नहीं है और इसको स्मूथ करने के लिए मैं आपको ऑप्शन यहाँ पे दिखा देता हूँ क्या कुछ आपको इनेबल करना पड़ेगा। सो फिलहाल आप यहाँ पे देख सकते हो थोड़ा सा आपको एनिमेशंस के अंदर लैग देखने को मिल जाएगा, बट ये आप चीज़ फिक्स कर सकते हो। मैं आपको आगे बताता हूँ कैसे, बट फिलहाल आप यहाँ पे देख सकते हो थोड़ा सा एनिमेशंस के अंदर आपको लैग मिलेगा। रिसेंट के अंदर आपको स्क्रीनशॉट और सिलेक्ट का ऑप्शन मिल जाता है। लेफ्ट साइड के अंदर गूगल कार्ड्स का ऑप्शन है तो आपको सेटिंग के अंदर जाना है। उसके बाद डिस्प्ले के ऊपर बिल्कुल नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको इनेबल ब्लर्स का ऑप्शन मिल जाता है, तो आपको इस ऑप्शन को जो है डिसेबल कर देना है कंप्लीटली। उसके बाद डिवाइस को रीस्टार्ट करोगे तो उसके बाद आपका डिवाइस है जो काफ़ी स्मूथली वर्क करेगा। एनिमेशंस आप काफ़ी अच्छे से एंजॉय कर पाओगे। और इसको मैं एक बार से रीस्टार्ट कर देता हूँ, फिर आपको एनिमेशंस यहाँ पे दिखाता हूँ। तो अब मैंने डिवाइस को रीस्टार्ट कर लिया। अब मैं आपको यहाँ पे एनिमेशंस चेक करवा देता हूँ एक बार। आप यहाँ पे देख सकते हो एनिमेशंस आपके काफ़ी स्मूथ हो चुके हैं। उस ब्लर इफेक्ट को आप डिसेबल कर देना। उसके बाद आपके जो एनिमेशंस है वो काफ़ी स्मूथली यहाँ पे वर्क करेंगे कुछ इस तरीके से और काफ़ी स्मूथ UI आपका हो जाएगा। सो इस टाइप से आप इसको स्मूथ कर सकते हो। और डिवाइस आपका यहाँ पे मैं आपको चेक करवा देता हूँ। डिवाइस आपका यहाँ पे सर्टिफाइड है आउट ऑफ द बॉक्स, तो CTS प्रोफाइल वगैरह आपका विदाउट रूट यहाँ पे जो है पास है और विदाउट रूट आप बैंकिंग ऐप्स को यूज़ कर पाओगे। बट अगर आप यहाँ पे रूट करोगे तो सेफ्टी नेट आपका यहाँ पे फॉल्स आएगा। उसको पास करने के लिए मैजिस्क मैनेजर को हाइड करना पड़ेगा। सो इस टाइप से आपका टेस्टेशन यहाँ पे फेल आता है और रूटेड कंडीशन के अंदर आपको यहाँ पे जो है मैजिस्क हाइड को इनेबल करना पड़ सकता है। जब अब परफॉर्मेंस की बात करेंगे, जो डेली लाइफ के अंदर परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छी है, कोई भी आपको दिक्कत नहीं आने वाला। और माइनर से आपको जो है लैग वगैरह देखने को पड़ सकते हैं बट कोई ज़्यादा इशू आपको फेस करना नहीं पड़ेगा। स्टेटस बार भी काफ़ी स्मूथली वर्क करता है। काफ़ी सारे टॉगल्स आपको मिल जाते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो Xiaomi पार्ट्स को एक्सेस कर सकते हो, FPS मीटर यहाँ से एक्सेस कर सकते हो और गेमिंग मोड, डार्क थीम वगैरह, हॉटस्पॉट, स्क्रीन रिकॉर्डर मिल जाता है OnePlus का और इन चीज़ों को आप यहाँ से इनेबल कर सकते हो और इनका बेनिफिट ले सकते हो। अब चलते हैं इसके Antutu बेंचमार्क स्कोर के ऊपर। जो इसका Antutu बेंचमार्क स्कोर है इसके स्टॉक कर्नल के ऊपर वो आप देख सकते हो 1,51,000 के आसपास आपको मिलता है। काफ़ी अच्छा स्कोर है और परफॉर्मेंस अकॉर्डिंग टू एंड्रॉयड 11 काफ़ी अच्छी है। कोई भी दिक्कत आपको परफॉर्मेंस के अंदर नहीं आने वाली, बट एक्सीलेंट परफॉर्मेंस आपको फिलहाल अभी नहीं देखने को मिलती इस अपडेट के ऊपर। अब कुछ और चीज़ों की बात करें, जो यहाँ पे स्टॉक कैमरा मिलता है वो है MIUI 11 का। और अगर आप वीडियोस के अंदर जाओगे तो मैक्सिमम वीडियो क्वालिटी आपको 4K 30 FPS तक मिल जाती है। और फोटो के अंदर चलते ही आपको AI मोड वगैरह के ऑप्शंस मिल जाते हैं। पोर्ट्रेट, स्क्वायर, पेनोरमा, मैनुअल मोड आप यहाँ से जो है अपने अकॉर्डिंगली यूज़ कर पाओगे। Gcam 7.4 मैं यूज़ कर रहा हूँ
और Gcam 7.4 काफ़ी अच्छे से वर्किंग है। इवन स्लो मोशन भी यहाँ पे काफ़ी अच्छे से वर्क करता हुआ आपको मिल जाता है। सो आप इसका भी बेनिफिट ले सकते हो, या फिर TR कैमरा भी आप यहाँ पे यूज़ कर पाओगे। TR कैमरा भी काफ़ी अच्छे से यहाँ पे वर्किंग है। वीडियो मोड और मोर के ऊपर जाते ही आप यहाँ से फिर से स्लो मोशन चेक करवा देता हूँ, तो स्लो मोशन आपका काफ़ी अच्छे से वर्किंग है 1/4x के ऊपर। तो इन चीज़ों का आप ध्यान रखना। बाकी आपको रोम काफ़ी स्मूथ मिल जाती है, काफ़ी अच्छे से वर्किंग है और कोई भी दिक्कत आपको परफॉर्मेंस के रिलेटेड यहाँ पे नहीं आने वाली। अब इस रोम को फ्लैश करने के लिए मैं आपको स्टेप्स यहाँ पे बता देता हूँ। सबसे पहले आप आओगे वाइप के अंदर, उसके बाद डेल्वी कैच सिस्टम वेंडर डेटा, इन सबको स्वाइप टू वाइप करोगे। और अगर आप यहाँ पे जो है एंड्रॉयड 10 के ऊपर हो तो इसको क्लीन फ्लैश करना पड़ेगा, लाइक मैं अभी आपको बता रहा हूँ। उसके बाद आपको आना है रोम की फाइल के ऊपर, रोम की फाइल को सिलेक्ट करोगे और स्वाइप टू इंस्टॉल कर दोगे। इंस्टॉल करने के बाद आप डायरेक्टली डिवाइस को रीस्टार्ट कर सकते हो। अगर आपके पास कोई फर्मवेयर हो तो आप लेटेस्ट वीकली फर्मवेयर यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, या फिर विदाउट फर्मवेयर भी आप यहाँ पे इस रोम को रीबूट कर सकते हो। कोई भी दिक्कत यहाँ पे आपको नहीं आने वाली। और रूट करने के लिए मैजिस्क लेटेस्ट आप यूज़ कर सकते हो 21.2 या फिर 21.4, ये वाला आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। कोई भी दिक्कत रूटिंग के अंदर भी आपको नहीं आएगी। सो इस वीडियो के लिए गाइस बस इतना ही। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक कर देना। अगर आप चैनल पे न्यू आए तो यार सब्सक्राइब ज़रूर से करना। और मैं मिलता हूँ आपसे एक ऐसी ही न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।